મોર્નિંગ બાળકો, બધા વિદ્યાર્થીઓ હોમવર્ક કરો છો ને? આજે આપણે ગણિત ગમત ભણવાનું છે. તો ગણિત ગમતમાં તમારે બધાએ પેજ નંબર 58 ઉપર આવો. જુઓ, ચાલો સરવાળા કરો અને રંગ પૂરો. તમારે બધાને સરવાળા કરવાના છે અને રંગ પૂરવાનો છે. તો ચલો મારી સાથેને સાથે સરવાળા બધા વિદ્યાર્થીઓ કરશે. ચલો 730 વધતા 210, બધા વિદ્યાર્થીઓને સરવાળા તો આવડે જ છે. ચલો બધા વિદ્યાર્થીઓ સરવાળા કરશે. 730 વધતા 210, તો 0 નો 0, 3 ને 1 4, 7 7માં 2 નાખો તો 8 ને 9, તો 940 જવાબ આવે. હવે અહીંયા જુઓ, 226 વધતા 313, તો 6માં 3 નાખો તો 9, 2માં 1 નાખો તો 3, 3માં 2 નાખો તો 5. એવી જ રીતના 400 વધતા 200, તો 0 નો 0 0 નો 0, 4 ને 5 ને 6, 600. 9 ને 0, તો 9 ના 9 વધે, 6 ના 6 વધે, 3 ને 2 5. 0 0, 3 ને 2 5 6 7 8 અને 9, તો 9 950 આવશે. એવી જ રીતના 7માં 6 નાખો તો 13 નો 3 વધી પડી 1, 4 ને 1 5, 5 ને 5 10 નો 0 વધી પડી 1, 3 ને 4 5 ને 6, 600 ને 3 જવાબ આવશે. એવી જ રીતના અહીંયા જુઓ, 6 7 ને 8 8 ના 8, 3માં 2 નાખો તો 5, 7માં 2 નાખો તો 8 ને 9, તો 958. એવી જ રીતના 515, તો 515માં તમારે 414 નાખવાના છે, તો 5માં 4 નાખો તો 9, 1 ને 1 2, 5માં 4 નાખો તો 9. 333 વત્તા 222, તો 3માં 2 નાખો તો 5, 3માં 2 નાખો તો 5, 3માં 2 નાખો તો 5. 256 વત્તા 245, તો કેટલા આવશે? 6માં 5 નાખો તો 11, નો એટલો વધી પડી 1, 5 ને 1 6, 7 8 9 10, 10 નો 0 વધી પડી 1, 2 ને 2 4 ને 1 5, 501 જવાબ. અહીંયા જુઓ, 219 વત્તા 356, તો કેટલા આવશે? 9 ને 6, તો 15 નો 5 રો વધી પડી 1, 5 6 ને 7, 7 ના 7, 3 4 ને 5. અહીંયા જુઓ, 9માં 2 નાખવાના, 9માં 2 નાખો તો કેટલા મળશે? 11 નો 1 રો વધી પડી 1, 4 ને 1 5, 6 ને 7, 7 ના 7, 3 ને 2 5. 8 ને 4, 8માં 4 નાખો તો કેટલા મળશે? 12 નો 1 બગડો વધી પડી 1, 2 ને 2 4, 3 ને 1 4. એવી જ રીતના 728 ને 231, 8 ને 1 9, 3 ને 2 5, 7માં 2 નાખો તો 8 ને 9. એવી જ રીતના 260 વત્તા 130, 0, 6માં 3 નાખો તો 7 8 ને 9, 3, 390 જવાબ આવશે. એવી જ રીતના 309 વત્તા 239, તો ગણીએ, 9 ને 9, 18 નો 8 રો વધી પડી 1, 3 ને 1 4, 5, 548. 449 વધતા 111, તો 9માં 1 નાખો તો 10 નો 0 વધી પડી 1, 5 ને 1 6 ને 1 7, 5. એવી જ રીતના અહીંયા 1 કરી નાખીએ, 5 ને 3, 5માં 3 નાખો તો 8, 2, 5માં 4 નાખો તો 9, 900 ને 28. એવી જ રીતના 348 વત્તા 246, તો 348 વત્તા 246માં 100 આવશે. 8માં 6 નાખો તો 14 વધી પડી 1, 4 ને 4, 8 ને 1 9, 3 ને 2 5. એવી જ રીતના 263 વત્તા 327, તો 7 ને 3, 10, 10 નો 0 વધી પડી 1, 6 ને 1 7, 8 ને 9, 3 ને 2 5, 590 જવાબ આવે. હવે તમારે આને રંગ પૂરવાનો છે. બધા વિદ્યાર્થીઓ આમાં ફરજિયાત રંગો પૂરવો. ચલો આગળ જુઓ, પેજ નંબર 59 પર આવી જાઓ. ખૂટતા સ્થાન પૂર્ણ કરો. તમારે ખૂટતા સ્થાન પૂર્ણ કરવાના છે. તો અહીંયા 0, ખાલી જગ્યા 0, તો અહીંયા કેટલા આવશે? 0 જ આવશે. 1 ને 3 કેટલા આવશે? 4. 5 ને 4માં કેટલા નાખો ત્યારે 5? એવી જ રીતના બીજો દાખલો, 5માં 9માંથી 5 જાય તો 4, 7માંથી 5 જાય તો 2, 7 ને 2 તો 9. ઉપર હોય તો બાદ બાકી કરવાની, નીચે હોય તો સરવાળો કરીને લખી નાખવાનો. હવે 7 ને 4, તો 11 નો 1 રો વધી પડી 1, તો 1 જ છે, તો અહીંયા 0 હોય, 0 0 1. એવી જ રીતના અહીંયા 8માંથી 1 જાય તો 7, અહીંયા જુઓ 9, 9 ને 2 તો 10 ને 11, 11 ને 1 વધી પડી 1, 1 ને 1 ને 6, 6 ને 1
सात तो सात में तेर नाखा सात में तेर नाखो तो छ आया छ बार ने तेर तेर में तोड़ो वही पड़ी एक पांच ने एक चार ने एक सात अँ जो छ ना छ चार ना चार जाए तो जीरो नौ में चार जाए तो पांच छठो दाखिल जुओ जीरो जीरो तो जीरो आ एक ने नौ दस ने एक जीरो वही पड़ी एक तो अँ के सात ने आठ ने एक नौ तो ने एक एक सात ने आठ ने नौ नौ थी गया एवं रीतना सात में पांच नाखो तो बार नो बगड़ो वही पड़ी एक सात सात में चार काढ़ी नाखो के त्रण त्रण में एक काढ़ नाखो तो बे एवं रीतना अँ छ में छ तो जीरो जो अँ आठ में के नाखवा त्रण आठ में आठ में त्रण काढ़ी नाखो तो पांच एवज रीतना सात में एक अँ एक कारण के आठ ने पांच पंदर ने तेर तेर में तबड़ो बड़ी पड़ी एक हमें सात में जीरो जाए सात में एक जाए तो अँ बी आटे दस आत में बे निकले तो आठ आठ में एक निकले तो नौ एवं रीतना हमें छ में त्रण है तो अँ के आस आया तो एक वी ए छ में त्रण जाए तो छ त्रण त्रण में एक जाए तो बे एवं रीतना आग जुओ चार सात जीरो खाली जीरो खाली जगह बे चार सात खाली जगह एक हमें के रीतना करसू सात में सात में चार नाखो तो अगियार अगियार एक बड़ी पड़ी एक हमें सात ने एक आठ नौ दस दस नो जीरो बड़ी पड़ी एक चार ने एक पांच पांच सात में पांच जाए सात में पांच जाए तो बे तो बेना बे लखी नाखा एवज रीतना पांच तो सात में पांच जाए तो बे बे ने तन पांच पांच में चार जाए तो के मैसे एक आ दाखिल जुओ छ ने पांच तो छ ने पांच अँ नौ पंदर थी पंदर नो पांच रो बदी पड़ी एक तो अँ के आठ नौ ने दस ने आठ आ दस नो जीरो बदी पड़ी एक तो अँ हमें आठ में बे जाए आठ में बे जाए तो के सात छ छ ने एक जाए तो के पांच पांच छ सात आठ थी गया आठ रेड एवज रीतना आ दाखिल जो बारमो तो बारमा में शू है नौ ने बे तो नौ ने बे बार तो नौ दस अगियार ने बार बार थी पड़ी एक सात ने एक आठ ने नौ ना नौ चार तो नौ ना नौ लेखा हमें नौ में चार जाए तो पांच आग जुओ एक नौ तो नौ में एक जाए तो आठ तमने बे पांच आठ में पांच जाए तो तन छ ने त्रण तो नौ एवज रीतना छ में चार जाए छ में चार जाए तो बे छ में एक जाए तो पांच सात ने बे तो सात में बे जाए तो के पांच सात ने आठ छ बार नो बगड़ो एक नौ ले नौ में बे जाए तो छ आग जुओ एवज रीतना गणवाना अँ आते पंदर एक सौ बीस में पंदर नाखो तरह एक सौ साड़ीस छवीस में एक सौ पंदर नाखो तरह बसो ने एक अठार आठ सौ सत्तावन में तेवीस ओगनीस में बसो तेतरीस में चुम्मास नाखा तरह जवाब मिले अठावन पांच सौ छसठ बसोतेर वत्ता साड़ीस तो बसो पचास मैसे बीस में पंचावन वत्ता त्रो पिस्तालीस तो चार सौ त्रो अगियार वत्ता ओगणचालीस तो त्रो पचास अठासी वत्ता त्रो ने एक तो त्रो नेव्यासी आग जो सरवाड़ो करवा जोड़ता जोड़ना है तो आठ नौ दस दस नो जीरो वी पड़ी एक सात ने एक आठ नौ दस वी पड़ी एक पांच सौ जवाब आ तो पांच सौ क्या है तो आप जोड़ दें सात में एक जाए तो छ छ वेधा छ में त्रण जाए तो त्रण तो छत्रीस क्या है छोड़ी दी एनी साथ छ नौ छ में पांच नाखा छ में पांच नाखो तो कितना जवाब तो तीजा में आ
चौथा में ज आवशे। पांचमा में घ, छठा में जवाब साथ छोड़वाना छे। बधाय विद्यार्थीओ सरवाळाने बादबाकी करीने जवाब साथ छोड़वाना। एवी रीतना योग्य चिन्ह मूकी खूटा स्थान पूर्ण करो। हवे खूटी खाली जगह पूरी करवानी छे तो जोईए। सोळ अहीं खाली जगह छे, एकसठ तो सित्तोतेर, एकसठमां सोळ नहीं खाई से त्यारे सित्तोतेर ज्यां आवशे ने तो अहीं आवशे प्लस। अठाणुंमांथी खाली जगह इठ्ठोतेर तो वीस, तो वीस घटी गया तो अहीं बादबाकी कही दी। पंचोतेर खाली जगह साड़ीस तो आड़तरीस, तो आड़तरीस में साड़तरीस नाखी त्यारे पंचोतेर थाय तो अँ बाद बाकी आवशे। पांसठ खाली जगह अठावीस त्राणु, तो ठीक त्राणु थी गया तो सरवाळो हशे। ब्यासी में खाली जगह छसठ तो सोळ, तो बाद बाकी करी हुई तो सोळ थी गया, घटी गया हो तो बाद बाकी, वधी गया हो तो सरवाळो। एवी रीतना चौपन खाली जगह सत्तावन, तो वधा छे तो सरवाळो। आड़तरीस खाली जगह नेव्यासी, सत एक सौ सत्यावीस, तो वैधा है तो सरवाळो। छेतालीस खाली जगह सत्तर, ओगणत्रीस है, ओगणत्रीस तो शू थो हो बाद बाकी थी हुए। यी रीतना छसठ खाली जगह चुम्बोतेर, ने एक सौ चालीस, तो वैधा तो शू आवशे सरवाळो। चलो आग जो पेज नंबर साइट पर आ जाओ। एक वाड़ी में एक सौ नेव छोड़ केड़ा केड़ा तो जुओ त्रण सौ ने बेतालीस छोड़ पपैया है, तो आ बने प्रकार छोड़ मड़ी ने कुल के छोड़ थाय बने प्रकार मड़ी ने तो अपने सरवाड़ो करवा। एक सौ नेव केड़ा त्रण सौ बेतालीस छोड़ पपैया, बेनो सरवाड़ो करो तो बेना बे, नौमा चार नाखो तो के मैसे तेर नौ तगड़ो बनी पड़ी एक, बने चार ने पांच पांच सौ बत्तीस लखा कुल मड़ी ने पांच सौ बत्तीस छोड़। अगर जुओ एक गाम में चार सौ पंचोतेर पाका मकान है और एक सौ ने ओगणसाइठ काचा मकान है, तो आ गाम में बधा मड़ी ने कुल के मकान थाय तो जुओ। चलो चार सौ पंचोतेर के पाका मकान, एक सौ ने ओगणसाइठ काचा मकान था, तो चलो एनो सरवाळो करिए। कुल नौ में पांच नाखवाना तो कितना मळशे, चौदह नो चोगड़ो वधी पड़ी एक, सात ने एक आठ, नौ दस अगियार, बार ने तेर, तेर नो तगड़ो वधी पड़ी एक, चार ने एक पांच ने एक छ, छसो ने चौतीस तो लखवा कुल छसो ने चौतीस मकान थया। चलो जोईए एक शाळा में त्रण सौ पंचाणु छोकरा, बसो ने सत्यासी छोकरियो, आ शाळा में बधा मड़ीने कुल केटला बाळको थाय, बधा मड़ीने के तो शू आवे सरवाळो, तो जुओ त्रण सौ पंचाणु छोकराओ, बसो ने सत्यासी छोकरियो, कुल मड़ी। चलो सरवाळो करिए तो सात ने पांच, बार नो बगड़ो वधी पड़ी एक, नौ ने एक दस ने एक आठ अठार, अठार नो आठ वधी पड़ी एक, तन ने एक चार पाँच ने छ, तो छना छ तो लखवा कुल त्रण सौ ने ब्यासी बाड़को थया। आगर जुओ एक गुजराती पुस्तक में चार सौ ने अठावन पाना है और अंग्रेजी पुस्तक में चार सौ ने सड़सठ पाना है, बने पुस्तक मड़ी ने कुल पाना के वरी सरवाड़ो करिए। गुजराती पुस्तक चार सौ सड़सठ, अंग्रेजी पुस्तक करो सरवाड़ो, आठ ने सात, पंदर नो पांचड़ो वधी पड़ी एक, पांच ने एक छ ने एक छ, बार नो बगड़ो वधी पड़ी एक, चार ने चार आठ ने एक नौ, नौ सौ ने पच्चीस कुल चलो पांच कुल नौ सौ पच्चीस पाना थाय। आगर जुओ
एक गाम में 543 पुरुषों अने 289 स्त्रीओ लगता वाँचता आवड़े छे। आ गाम में साक्षर व्यक्तिओ केटला? तो लखीए 543 पुरुषों 289 स्त्रीओने सरवाळो करवानो। 9 2 3 12 નો બગડો બધી પડી 1 8 9 10 11 12 ને 13 નો તગડો બધી પડી 1 5 6 7 8 832 કુલ ચલો કુલ 832 વ્યક્તિ સાક્ષર એટલે ભણેલા છે। આગળ જુઓ, રમણલાલે 617 રૂપિયાની ઝેરોક્સ કોપી કઢાવી અને 165 રૂપિયાની પ્રિન્ટ આઉટ કઢાવી તો તેને કેટલા રૂપિયાનો ખર્ચ થયો? તો સરવાળો કરીએ, 617 રૂપિયાની ઝેરોક્સ, 165 રૂપિયાની પ્રિન્ટ, તો કરો સરવાળો, 7 ને 5 કેટલા થશે? 12 12 નો બગડો બધી પડી 1 6 7 ને 8 8 6 ને 1 7 તો 782 રૂપિયાનો ખર્ચ થયો। તો લખો કુલ 782 રૂપિયાનો ખર્ચ થયો। ચલો બધા વિદ્યાર્થીઓને આ વ્યવસ્થિત સ્વાધ્યાય પોથીમાં પૂરવાનું છે। અહીંયા તમારું આ ચેપ્ટર પૂરું થાય છે અને તમને આની PDF મોકલવામાં આવશે। જો તમને વિડીયોમાં લખવાની ન મજા આવે તો PDFમાંથી જોઈને પણ સ્વાધ્યાય પોથી પૂરવાની છે, પણ સ્વાધ્યાય પોથી પૂરવાની ફરજિયાત છે બધા વિદ્યાર્થીઓ। ચાલો આગળનું ચેપ્ટર આપણે નેક્સ્ટ વિડીયોમાં ભણીશું।